हेलो सुपर फैंस। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले बर्ड्स ऑफ प्रे इस मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन के बारे में। तो चलिए देखते हैं कि आखिर क्या है वो। तो गाइज बर्ड्स ऑफ प्रे इस मूवी में बस एक ही क्रेडिट सीन है, जी हाँ दोस्तों, और वो है इस मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन, जहाँ पर काफी लंबे क्रेडिट सीन्स रोल आउट होने के बाद हमें दिखाया जाता है, यानी कि हमें सुनाया जाता है ये क्रेडिट सीन। तो दोस्तों ये एक ऑडियो क्रेडिट सीन है जहाँ पर हम हार्ली क्विन की आवाज सुनते हैं और वो कहते हैं कि मुझे बैटमैन के सीक्रेट के बारे में पता चला है, जी हाँ दोस्तों। और जैसे ही वो अपना सेंटेंस खत्म होने से पहले ही ये ऑडियो क्लिप खत्म हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर हार्ली क्विन जिस बैटमैन के बारे में बात कर रही है और वो बैटमैन है हमारा रॉबर्ट पैटिसन। जी हाँ दोस्तों, मैट रिव्स डायरेक्टर बैटमैन की जो मूवी आ रही है अगले साल, जिसमें हमारे रॉबर्ट पैटिसन ब्रूस वेन का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस बात से ये तो कंफर्म हो चुका है कि बैटमैन के आने वाली मूवी डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स का हिस्सा होने वाली है, या दोस्तों, क्योंकि दोस्तों पिछले साल जो रिपोर्ट्स आ रही थी कि ये मूवी डीसीयू का हिस्सा नहीं होने वाली है, तो इस बात से ये तो कंफर्म हो चुका है। साथ ही में दोस्तों इस क्रेडिट सीन में जो बैटमैन को मेंशन किया गया, इससे शायद हमें ये हिंट किया गया है कि शायद हमें फ्यूचर में बैटमैन और हार्ली क्विन का भी क्रॉसओवर देखने मिल सकता है। और रही बात उस सीक्रेट की जो कि हार्ली क्विन इस ऑडियो क्लिप में हमें कहती हुई सुनाई दे रही है, तो वो हो सकता है हमारे बैटमैन के रियल आइडेंटिटी के बारे में। और वैसे भी इस मूवी में काफ़ी सारे बैटमैन रिलेटेड हमें रेफरेंसेस देखने मिलते हैं। तो दोस्तों ये था इस मूवी का क्रेडिट सीन। आपको क्या लगता है इसके बारे में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपने अगर ये मूवी देखी तो आपको कैसे लगी वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही में आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल सुपरफैन को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और साथ ही में हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करें। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। तो थैंक यू दोस्तों।